एक दी दशरथ राजा हल्या शिकारे पसी ने कांधे धनुष ने धारी सरोवर ने कांठे जईने आवाज सांभळ्यो त्या तो जेने जट रे करी जो तैयारी मृगलो जाणी अने राजाए जेम बाण मार्यु त्या तो शीश पड़ी गई एक कारी ए जईने जुवे त्या तो तीरे घवायो ए जीवना श्रवणे पाड़ी शीशकारी कभी पानी राने बदले लोई थी राजाना ए अंतिम तीर भी जाना कुमार ने राजा ये दीधा दिलासा अने ये पाप ने जरता पानी तारा आंधला माँ बाप ने हूँ राखीश मारी अयोध्या जेने मारा प्राण समान हूँ जानी आज नु कहता तो श्रवण सुतो ये भवनी निंद्रा ताणी अंधवा बाप ने दशरथ राजा ये ए पति की दियावी करूं कहानी विलाप वाच्यो से त्या जो कारमो श्रवणनी विलाप वाप्यो कारमो ने श्रवणनी ऐसी से फाटे पाना पसी विलाप वाप्यो
डाली अंध माँ बाप ने अने लाव्या से सरोवर यानी पास श्रवण नी लाश पड़ी त्या तो रुदन करे राजा तमे तोड़ी हवे हमारी जोई ल्यो आस अमे पण तलखीए हमारा पुत्र विना एम तमे राखजो राजा विश्वास आटलूं ज कहता तो सरगे सिधार्या अरे रही तो नाखी ने जो निस्वास पछी माता पिता ने एना पुत्र त्रणेयना माता पिता ने पुत्र त्रणेयना ए अंतिम देह खड़ता माता पिता ने ना एक पुत्र प्रणना पानी पानी करता माँ बाप नो जब जीवड़ो हान्यो जाए पानी ना पाए बोला मरिया पसी सौ मानगा आजीवता सुधी माँ बाप ने साको यदि धीनो हो सास कायम ना केवाश ए बोला मरिया दो बसी मानना जीवता दी दो संताप सेवा नो करी माँ बाप नहीं ए मुआ पसी प्रतिमा तना पूजन करया दीजू दयूं जब हाथे गुजारी ने पसी काफी दया थी शू थयूं ए मળી गई दुनिया मां बचना में पसी नासी गया थी शू थयूं विचार्યું नहीं लघु वही मां पसी रीत्या भण्या थी शू थयूं ए सुखाना आमो प्रस्ती ना पसी वृष्टि दया आ दुनिया में कोई जाने नहीं जगत में कोई जाने नहीं तो जने ताजे जण्या थी शू थयूं ए कवि पिंगल कहे रुपया पसी आ मुआ टाने मिल्या थी शू थयूं प्रसन्नता एक दी प्रसन्नता कई कई रानी ने ए दशरथे वचनो दई दीधा बे भारी पसी राज ने माटे एक दी कई कई रानी एना वचनो बोले जोई लियो विचारी मारा पुत्र भरत जी ने गादी मळे राजा आवी इच्छा मारी ए राम ने वनवास 14 वर्षनो अभी अवे हाँ बोलो राजा टेक से तमारी यदि राम लक्ष्मण ने जगत जननी माता जानकी ना मेरे राम राम
राम लक्ष्मण ने माता सीताना ए लाखो रे सुखड़ा लुटाना राम लक्ष्मण ने माता सीताना एना लाखो सुखड़ा जदी लुटाना थे दी राम सीता नी आंखें